सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम परितोष है और आप देख रहे हैं परितोष टेक्निकल। तो चलिए शुरू करते हैं। बोट स्टोन 650, बोट स्टोन 700। इस वीडियो में हम दोनों का कंपैरिजन करेंगे और आपको बताएंगे कि दोनों में से सबसे बढ़िया स्पीकर कौन सा है जो कि बोट की तरफ से आता है। ऐसे तो मैंने दोनों का अनबॉक्सिंग किया हुआ है, मैं दोनों के लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जा करके वो वीडियो देख सकते हैं। वहां पर मैंने अनबॉक्सिंग और रिव्यू दोनों किया हुआ है, दोनों ही स्पीकर का। तो दोनों वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, और दोनों में प्ले करेंगे दो म्यूजिक और पता चलेगा हमें कि दोनों में से बेस्ट कौन सा है। बोट स्टोन 650 जो कि 2000 के अंदर में आता है और बोट स्टोन 700 जो कि 2500 रुपए के अंदर में आता है। तो चलिए एक कंपैरिजन करते हैं और क्लियर हो जाएगा कि दोनों में से बेस्ट स्पीकर कौन सा है। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। तो चलिए करते हैं दोनों का कंपैरिजन और आपको बताते हैं कि दोनों में से बेस्ट स्पीकर कौन सा है।
जैसा कि आपने देखा कि हमने दोनों में म्यूजिक प्ले कर लिया है और चलिए अब हम आपको बताते हैं कि दोनों में से सबसे बढ़िया स्पीकर कौन सा है। सबसे पहले बात करते हैं बोट स्टोन 700 का। डिजाइन की अगर बात करें तो डिजाइन काफी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है। बोट का अगर आप कोई भी स्पीकर लेते हैं तो उसकी बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत ही सॉलिड मिलती है। और अगर बात करें यहाँ पर बेस कितना मिलता है तो आपने जो म्यूजिक यहाँ पे सुना है वो मैंने 100% वॉल्यूम में प्ले किया था। बात करते हैं कि इसका बेस कैसा है, तो इसका बेस बढ़िया है। इसकी जो म्यूजिक है वो काफी लाउड है और इसका मैंने ऑलरेडी अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया हुआ है फुल रिव्यू के साथ में। अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। 2500 रुपए में ये एक बढ़िया स्पीकर है जो कि बोट की तरफ से आता है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है। आपको यहाँ पर ऑक्स केबल का भी सपोर्ट मिल जाता है तो आप अपने डिवाइस के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। काफी अच्छा स्पीकर है। अब बात करते हैं यहाँ पर बोट स्टोन 650 का। तो डिजाइन की अगर बात करें तो डिजाइन बहुत ही सॉलिड है इसकी। तो यहाँ पर डिजाइन में ये बहुत ही सॉलिड और बढ़िया स्पीकर है, नो डाउट। जैसा कि आप देख सकते हैं डायमंड कट फिनिश के साथ में ये स्पीकर आता है और इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर इसमें बेस कितना है। बहुत जबरदस्त बेस है अगर मैं 700 के साथ में 650 को कंपेयर करूं। जी हाँ, यहाँ पर इसमें बहुत ही जबरदस्त बेस मिलता है। और आपने यहाँ पर जो म्यूजिक सुना 650 में, यहाँ पर मैंने 100% वॉल्यूम में म्यूजिक प्ले किया था। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि 700 से 650 बहुत ही बेटर स्पीकर है जो कि 2000 रुपए के अंदर में आता है। डिजाइन की बात करें तो बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही सॉलिड है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बोट के सारे स्पीकर बहुत ही सॉलिड होते हैं। साउंड जो यहाँ पे आपको मिलती है वो एकदम क्लियर और क्रिस्टल मिलती है 650 में। 700 में थोड़ा सा आपको साउंड लाउड सुनाई देगा तो आपको लगेगा कि जो वोकल्स हैं वो उतने क्लियर नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो वोकल्स हैं वो एकदम क्लियर निकल करके आते हैं। बोट स्टोन 650 में ये 2000 के अंदर में अवेलेबल है। दोनों का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप परचेज कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक बढ़िया वायरलेस और ब्लूटूथ स्पीकर लेना होगा तो मैं 2000 के अंदर में बोट स्टोन 650 लेना चाहूँगा जो कि बढ़िया स्पीकर है। डिज़ाइन वाइज, क्वालिटी वाइज और म्यूजिक वाइज तीनों में ही आपको 100% है ये। अगर आपको दोनों ही स्पीकर का फुल रिव्यू देखना है तो दोनों के ही मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लिंक ओपन करके देख सकते हैं। और मैंने क्लियर कर दिया है कि दोनों में से आपको कौन सा स्पीकर लेना चाहिए। बोट स्टोन 700 2500 के अंदर में आता है, बोट स्टोन 650 जो कि आता है 2000 के अंदर में। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा और दोस्तों अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। और कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा अच्छा लगा स्पीकर। जी हाँ, तो बस दोस्तों मैं परितोष नथानी साइनिंग ऑफ।